अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। अगर हमारे पास सोलर पैनल कोई ख़राब आ जाता है तो हम किस तरह उसको ठीक कर सकते हैं, ओके कर सकते हैं। कोई ख़राब पैनल हमारे पास आ जाए तो हम इसको खुद ठीक कर सकते हैं। तो ये हमारे पास एक पैनल सोलर आया है। ये देखो, इसका जंक्शन बॉक्स बिल्कुल डैमेज हो चुका है, ज़ंग लग चुका है। इसकी डब्बी वगैरह हो सकता है टूट गई हो, उसके बाद बारिश का पानी वगैरह पड़ने से इसमें ज़ंग लग जाता है। या अगर आपस में दो तारें जुड़ जाएं पैनल की तो फिर भी ऐसा हो जाता है। लेकिन ज़्यादातर ये वाटर का वाटर डैमेज होता है, वाटर की वजह से ऐसा हो जाता है जंग। तो ये इसका हम जंक्शन पहले वाला उतारेंगे, तो इसकी जगह आपको न्यू फिट करके इस पर हम इसको ओके चला कर आपको दिखाएंगे इस वीडियो से। तो अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो ये देखो दोस्तों, मैं इसको कोशिश कर रहा हूँ। कोई छुरी वगैरह आपके पास होगी घर में ज़रूर, तो उसकी मदद से इसको इस तरह उखाड़ लेना है। ऐसा नहीं करना कि जो नीचे वाला है इसका फ्रेम उसको कट ना लगे, उस पर खराश ना लगे, उसके अंदर जो वायरें होती हैं सोलर पैनल वाली उनको ना नुकसान पहुँचे। थोड़ा सा एहतियात से काम करना है। ये देखो दोस्तों, मैं इसको पेचकस की मदद से और हथौड़ी की मदद से इसको हल्की हल्की सी ज़रब लगा रहा हूँ, और ये देखो टूट गया। तो इसको उतारना है। इसको उतारने से पहले जो इसकी अपनी वायरें लगी हुई हैं, ये पतरी नमा होती हैं, उनको भी हमने काविये की मदद से या अपनी नोज़ प्लासी की मदद से इसको अलहदा कर लेना है। और फिर अपने जंक्शन का बॉक्स को इस तरह रिमूव कर लेना है, उतार लेना है। जब भी हम इसको उतार लेंगे तो ये देखो, वहाँ की जो नीचे वाली जगह है इसको अच्छी तरह वॉश कर लेना है। और ये देखो दोस्तों, मैंने इसको वॉश कर लिया। ये देखो, हमारा जंक्शन मुकम्मल तौर पर रिमूव हो चुका है हमारे पैनल से। तो ये देखो दोस्तों, मैंने उस जंक्शन की जगह को मुकम्मल तौर पर वॉश कर लिया, ओके कर लिया। ये देखो, अब हम इस पर न्यू जो जंक्शन लगाएंगे। ये जंक्शन तकरीबन बाज़ार से 350-400 रुपये का मिल जाता है। तो अब आसानी मिल जाता है अगर आप इसको लाएं, और इसको खुद भी ठीक कर सकते हैं। प्लेट को, अपने सोलर पैनल को खुद ठीक कर सकते हैं। तो इतना मुश्किल नहीं है। आप इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो लोग ऐसे कामों में इंटरेस्ट रखते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाए। जिन्होंने कभी ये काम नहीं किया तो उनके लिए जो बहुत फ़ायदेमंद चीज़ होती है, उनको कोई हिंट मिल जाना, ऐसे काम करते हैं। तो ये देखो दोस्तों, हम इसको जो एनर्जी सेवर वाले बल्ब होते हैं उनसे जो फिक्स करते हैं ट्यूब से, वही ट्यूब इस पर लग जाती है जो पैनल वाली होती है। तो इस ट्यूब को हम इस पर लगाएंगे। ये देखो, मैं इसको लगा दिया, और ये तो आधे पौने घंटे में खुश्क होती है। लेकिन यहाँ हम इसको फौरी तौर पर ही टांके लगा देंगे काविये की मदद से, ताकि इस पर कोई ऐसा मुश्किल यानी कि उतरेगी नहीं, ये अपनी जगह से हिलेगी नहीं। क्योंकि जो इनकी पैनल की वायरें हैं, इन पर इनको हम काविये की मदद से टांका लगा देंगे, तो ये मुकम्मल तौर पर फिट हो जाएंगी। ये देखो, ये उनको पतरी ये हैं, पैनल की पतरी और इस बॉक्स की पतरी को मैं आपस में बराबर कर रहा हूँ, ताकि इन पर टांका लगाना आसान हो जाए। तो ये देखो, यहाँ तक काम हो गया है। अब आपको उम्मीद है कि ये काम बिल्कुल ओके हो जाएगा। फिर एंड पर हम आपको कोई मोटर, डीसी चीज़, 12 वोल्ट की चीज़ इस पर ऑन करके आपको ज़रूर दिखाएंगे कि हमारा ये काम मुकम्मल ओके हो गया है कि नहीं। तो आपको उम्मीद है इस वीडियो की समझ आ रही होगी। तो उम्मीद है कि आप इस काम को ज़्यादा से ज़्यादा खुद कर सकेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं
तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को लाजमी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो ये देखो दोस्तों, मैं काव्य की मदद से इनके टांकों को एडजस्ट कर रहा हूँ, उन पर टांके लगा रहा हूँ ताकि ये मुकम्मल तौर पर ओके हो जाए। यूँ ही ओके हो जाएगी तो फिर हम आपको चलाकर दिखाएंगे। तो ये बॉक्स 2-3 तरह के होते हैं, 2 पॉइंट वाले भी होते हैं, 4 पॉइंट वाले भी होते हैं और 6 पॉइंट वाले भी होते हैं। तो जैसी हमारे पैनल की वायरें होंगी हमने उसी हिसाब से ये बॉक्स लेना है बाज़ार से। तो जो बाज़ार से हम लेंगे हम अपने पैनल को देखकर वैसे ही डिमांड करके मंगवा सकते हैं, यह मिल जाएगा बआसानी बाज़ार से। तो ये देखो दोस्तों, मैंने इनको टांकों को मुकम्मल तौर पर ओके कर लिया है। अब जो कमी रहती है उनको मुकम्मल ओके कर लेते हैं, क्योंकि जब हम इसको फिक्स करके लगा देंगे ऊपर फिर इसको बार बार तो देखा नहीं जाता, इसलिए इस काम को थोड़ा सा अच्छे तरीके से करना ज़रूरी होता है। तो ये देखो दोस्तों, मैंने इनको लगा दिया। अब हम इसको इस बॉक्स की ऊपर वाली डब्बी है उसको भी फिट कर देंगे, आपके सामने आपको दिखाएंगे। तो ये देखो दोस्तों, हमने अपने जो काव्य की मदद से टांके हैं मुकम्मल कर लिए। अब हम इस बॉक्स की डब्बी को फिक्स कर रहे हैं। तो यूँ ही इसको फिक्स करेंगे तो फिर हम इसको धूप पर ले जाएंगे इस प्लेट को। तो हम आपको चेक कराएंगे कि हमारा ये तजर्बा जो हमने काम किया है ये ओके हो गया। यूँ ही ओके होगा तो फिर दिल में खुशी होती है कि यार हमने ये काम कर लिया। तो ये देखो बलिनो मोटर है हमारे पास, हम इसकी वायरें लगाएंगे। तो जिधर मर्ज़ी जो लगा दें इस वक्त तो इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमने तो ये देखना है कि ये घूम रही है, क्योंकि ओके होनी चाहिए। यूँ ही चल जाएगी तो हमें भी ये मालूम हो जाएगा कि हमारा ये सोलर प्लेट मुकम्मल तौर पर अब ओके हो गई है। ये देखो एक वायर को मैंने लगा दिया और अब दूसरी वायर को लगा रहा हूँ। तो ये देखो हमारी मोटर ने घूमना शुरू कर दिया। मैं स्लो स्पीड में इसको यानी कि कैमरे में ला रहा हूँ ताकि हमें पता चल जाए कि वाकई हमारा ये जो मोटर है ये चल रही है। तो ये हमारा फ़ैन भी चलेगा अब। तो ये हमारा जंक्शन ओके हो गया जो हमने लगाया। तो थैंक्स वाचिंग फॉर माय वीडियो। तो अगर आप इस चैनल पर हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।